एवरीवन, तो लेट्स मेक अ सुपर इजी डिलीशियस क्विक रेसिपी परवल की चटनी। शायद ये चटनी आप लोग ने कभी नहीं खाया होगा, तो आइए देखते हैं कैसे बनता है। यहाँ मैंने 6 से 7 परवल ले लिया है। उसे अच्छे से वॉश कर लेंगे, फिर साइड में कट करके बीच में चीरा लगा देंगे ताकि वो अंदर तक सिज जाए, और फिर अलट पलट करके गैस पे इसे अच्छे से पका लेंगे। जब ये पक जाए तो लहसुन की कलियों को भी पका लेंगे। मैंने यहाँ 6 से 7 लहसुन की कलियाँ लिया है। फिर मिक्सी के जार में परवल, लहसुन की कलियाँ और नमक डाल करके इसे पीस लें। फिर कटे हुए प्याज और मिर्च डाल करके, मस्टर्ड ऑयल डाल करके इसे गर्मा गर्म सर्व करें। तब तक एंजॉय करें। बाय।